तेलंगाना हुकूमत ने बच्चों के लिए खतरनाक साबित होने वाले खांसी के शरबतों पर पाबंदी आयद कर दी है। महकमा सेहत ने वालिदैन से अपील की है कि बच्चों में नज़ला खांसी की सूरत में फौरी और बेतरतीब दवाएं इस्तेमाल ना करें, बल्कि मुनासिब और महफूज तदाबीर अपनाएं। बच्चों को 2 साल से कम उम्र में किसी भी खांसी की दवा देने से गुरेज करें और 5 साल से कम उम्र बच्चों के लिए सिर्फ इमरजेंसी की सूरत में ही दवा इस्तेमाल करें। 2 इजाफी शरबतें रिलीफ और रेसिपी फ्रेश टी यार रियासत में ममनू करार दी गई हैं। पहले ही कोल्ड रैफ शरबत की फरोख्त पर मुकम्मल पाबंदी आयद की जा चुकी है।